बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लेट मी इंट्रोड्यूस फर्स्ट माई सेल्फ। माई नेम इज़ डॉक्टर अरशद जहीर एंड आई डिड माई एम बी ए फ्राम यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर इन 1999। देन आई डिड एम एस सी कॉमर्स एंड देन एम एस सी इंजीनियरिंग मैनेजमेंट फ्रॉम केस, दैट इज़ द सेंटर ऑफ एडवांस स्टडीज इन इंजीनियरिंग। एंड फाइनली आई डिड माई पी एच डी फ्राम फाउंडेशन यूनिवर्सिटी इन 2009। As far as the teaching experience is concerned, for the last 15 to 16 years, I've been in touch with this profession, and I've been teaching in the almost all the universities of Pindi Islamabad, that is Rifa University, Foundation University, Iqra University, Air University, Arid University, Federal University, Lama Iqbal University. So all the universities I've been teaching there. So today I am going to introduce about the courses I have been teaching in Federal University. The book I will follow will be Strategic Compensation, A Human Resource Management Approach by Joseph Martoscio, and the latest available, whatever the latest available available in the market, you can take this edition. Again, this is a very important course, especially for the students who are doing specialization in HRM. We will discuss again the from the strategic point of view, the importance of performance and strategic management. For performance and strategic compensation, I will share the book and class notes with the other classes too. As far as the business ethics lectures are concerned, we will discuss throughout the semester, we will discuss it. And this concept from the managerial point of view, and then most importantly from the Islamic point of view. Islamic point of view is very important with respect to the ethics. We will discuss it in detail. And I've been teaching, I told you, I've been teaching for the last 10 to 15 years at the various level, mostly at MS level, PhD level. And the final conclusion I got from all of my experiences that all of the managerial theories and all of the managerial concepts are directly or indirectly linked with the Islamic principles. So we will see that how these principles are linked with the modern management and how you all can be beneficial from all of these concepts. Then we will also discuss ethics from the human resource point of view, from the human being point of view. Throughout the lectures, we will discuss this important concept. Again, as far as the performance and the compensation management class is concerned, we will again discuss it from the managerial point of view. Islamic point of view again is very important with respect to the compensation and performance. And as you are the doing specialization in the HRM, we will discuss it from HRM point of view. So throughout these 15 to 16 lectures, we will discuss all of the concepts related to the performance and compensation management. Now, class, how we will proceed in this semester, let me brief you. There are some students which were in my class in the last semester. In this semester, there will be a little bit change I will do while delivering the lectures. So, iske bare mein thoda sa main aapko brief kar deta hun. This semester will be included in live Zoom sessions as we have done previously in the last semester. There will be the recorded lectures videos. So I will prefer you to send you some recorded lectures and videos. These videos and lectures will be most important. Har class ki lectures aur videos main aapko send karunga through the YouTube channel ke zariye. Usko aap subscribe bhi karein. Usko aapne go through hona hai. Usme thoda sa change ye hoga ki main aapko 1.5-2 ghante ki takriban videos jo hai wo send kar diya karunga. Usko aap go through honge. नेक्स्ट कमिंग क्लास जो होगी उसमें हम उसकी एक इंट्रैक्टिव सेशन रखा करेंगे, दैट विल बी द लाइव सेशन थ्रू द जूम। उसमें दो सेशन उसमें हुआ करेंगे। एक सेशन में आप लोग क्वेश्चंस करेंगे अबाउट द प्रीवियस लेक्चर्स, जो आपने वीडियोस देखी होंगी, जो लेक्चर्स आपने देखे होंगे उसके बारे में आपने क्वेश्चनिंग करनी है। कोई कॉन्सेप्ट आपको क्लियर ना हो तो वो आपने पूछना है इन द फर्स्ट हाफ एन आवर सेशन। देयरफॉर इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू गो थ्रू ऑल द वीडियोज एंड द लेक्चर्स। उसके बाद नेक्स्ट सेशन में जो है हम मैं आपसे फिर क्वेश्चन करूंगा अबाउट द प्रीवियस लेक्चर्स और वीडियोस, उसके बारे में मैं क्वेश्चन करूंगा। तो इस वजह से अगेन आई एम टेलिंग यू टू प्लीज़ केयरफुली ऑल ऑफ दीज रिकॉर्डेड लेक्चर्स एंड वीडियोस। देयर विल बी क्विजेज एंड असाइनमेंट थ्रू द सेमेस्टर, और इसमें मैं कोशिश करूंगा जो बेस्ट 3 क्विजेज होंगे वो आपके काउंट करूंगा इन द फाइनल ग्रेडिंग। तो
तो अगेन दीज क्विजेज एंड लेक्चर्स जो हैं, सो असाइनमेंट जो हैं वो भी आपके वही रिकॉर्डेड लेक्चर्स या वो जो लाइव जूम सेशन होगा जिसमें हमारा क्वेश्चन एंड आंसर सेशन होगा उसमें से होंगे। इस वजह से ये जो आपके क्वेश्चन एंड आंसर सेशन है और जो रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं वो इस वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि इसमें से क्विज भी आएंगे, मिड टर्म भी आएगा, इसी में से असाइनमेंट्स भी होंगी, फाइनल टर्में भी आएंगी, इंटरनल ग्रेडिंग विल ऑल्सो डिपेंड ऑन ऑल ऑफ दीज लेक्चर्स। इसके अलावा अनदर इम्पॉर्टेंट नोट यू हैव टू नोट इट दैट जो आपकी क्लास अटेंडेंस है दैट विल बी वेरी इंपॉर्टेंट। क्लास अटेंडेंस के भी कुछ ग्रेडिंग होगी, कुछ मार्क्स होंगे, तो जितने लोग मैक्सिमम क्लास को अटेंड करेंगे दैट विल इम्पॉर्टेंट। अच्छा, क्लास की अटेंडेंस का दो तरीके हुआ करेंगे। एक तरीका तो ये होगा कि आपको मैं जब रिकॉर्डेड लेक्चर्स भेजूंगा, आज की क्लास का भी मैं लेक्चर आपको भी भेज दूंगा इस इंट्रोडक्टरी सेक्शन के साथ, आप लोगों ने उन वीडियोस को देखना है, क्लास लेक्चर्स को, और एक आपने सेंड करना है, व्हाट्सएप ग्रुप हमारा बना हुआ है उस व्हाट्सएप ग्रुप में अपनी अटेंडेंस सेंड करनी है। अटेंडेंस इन दी वे कि आपने ये एक अंडरटेकिंग देनी है कि मैंने सारे लेक्चर्स जो हैं सुन ली हैं केयरफुली, और उसकी बेस पे सीआर की ये ड्यूटी होगी, वो उसकी बेस पे आप वो आपकी अटेंडेंस लगाएगा हर लेक्चर की। तो इस वजह से क्लास अटेंडेंस अगर आप अगर लाइव सेशन नहीं भी कोई किसी प्रॉब्लम की वजह से ले सकते तो आपके पास रिकॉर्डेड लेक्चर सारे होंगे, वो आपने सुनकर और मैसेज कर देना है, एसएमएस कर देना है सीआर को, और सीआर उस एसएमएस की बेस पे आपकी क्लास अटेंडेंस नोट कर लेगा। इसके अलावा जो लाइव सेशंस होंगे उसकी भी अटेंडेंस नोट होगी, और ये सीआर की ड्यूटी होगी, वो सारे जो जूम सेशंस होंगे उसका स्क्रीन शॉट ले ले, और साथ साथ उनकी अटेंडेंस उन्होंने मेंटेन करनी है। तो क्लास अटेंडेंस के बारे में भी आप लोग यू शुड बी वेरी केयरफुल। एज फार एज दी वेज ऑफ कम्युनिकेशन इज कंसर्न इन दिस क्लास वी विल यूज द डिफरेंट वेज ऑफ कम्युनिकेशन लाइक एलआरएम, अगर ये ऑपरेटेबल है। एलआरएम के थ्रू आपके क्विजेज हुआ करेंगे, आपके असाइनमेंट्स एलआरएम में क्विज होंगी। इसके अलावा जो हमारे क्लास लेक्चर्स होंगे मैं अपलोड किया करूंगा एलआरएम में। पिछले सेमेस्टर में एलआरएम में प्रॉब्लम आ गई थी और वो जो थी चल नहीं रही थी एलआरएम जो फेडरल यूनिवर्सिटी की है, तो उसके ऑल्टरनेट पे गूगल क्लासरूम में भी आप लोगों ने अपने आप को रजिस्टर कर देना है। उसका एड्रेस मैं आपको एक या दो लेक्चर्स के बाद सेंड कर दूंगा, उसमें भी आप लोग रजिस्टर होंगे। अगर एलआरएम पे क्विज ना हुए तो आपके गूगल क्लासरूम में क्विजेज हुआ करेंगे। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप पे जो लोग रजिस्टर नहीं हैं वो व्हाट्सएप ग्रुप पे ज़रूर रजिस्टर हो जाएं, क्योंकि जितनी भी हमारी मैसेजिंग हुआ करेगी और जो मैंने आपको जो भी अनाउंसमेंट्स हुआ करेंगे वो व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड किया करूँगा। और जूम सेशन जो है वो भी अगेन लाइव सेशंस के लिए हम यूज़ करेंगे। ये थोड़ा सा चेंज इस वजह से किया है कि ये एक्सपीरियंस मैंने किया है लास्ट सेमेस्टर में कि जब लाइव जूम सेशंस होते हैं तो इंटरनेट की जो क्वालिटी की वजह से बाज आवाज़ सही नहीं जा रही होती, स्टूडेंट्स को भी प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से मैंने कोशिश की है इस सेमेस्टर में हम ये करेंगे कि मैं आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स सेंड किया करूँगा, उसकी वॉइस क्वालिटी भी ठीक होगी, स्क्रीन शॉट भी उसका ठीक होगा, लेकिन हम इंटरेक्टिव सेशन के लिए लाइव सेशन ज़रूर किया करेंगे हर एक क्लास के बाद, दो क्लास के बाद, और जिसमें मैंने आपको बताया क्विजेज असाइनमेंट्स होंगी, आपके क्वेश्चन आंसर सेशन होगा, और एक किस्म का वो वाइवा हुआ करेगा, और हर स्टूडेंट का जो क्वेश्चन आंसर सेशन है वो मैं नोट डाउन करूंगा और आपकी ग्रेडिंग में डेट विल बी काउंटेड। तो ये थोड़ा सा पैटर्न मैंने आपको बताया है कि हाउ वी विल प्रोसीड इन दिस सेमेस्टर फॉर बोथ ऑफ द क्लासेस, बिजनेस एंड इस्लामिक एथिक्स क्लास एंड परफॉर्मेंस एंड स्ट्रेटेजिक जो आपकी कंपनसेशन मैनेजमेंट क्लास है। ओके, क्लास टाइमिंग जो है, टाइम टेबल आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड एट द व्हाट्सएप ग्रुप। BBA 2D के साथ जो हमारा बिजनेस एंड इस्लामिक एथिक्स का सब्जेक्ट है वो हमारी सैटरडे को ऑफिशियल क्लास टाइमिंग होगी 9 AM to 12 PM। और अगर ये आगे पीछे हो सकता है टाइम, लेकिन हमारी ऑफिशियल टाइम यही होगी। बाकी आप लोगों को जिसको प्रॉब्लम होगी वो बता दिया करेंगे। अगर हमने कोई मेकअप क्लास लेनी हुई तो हम म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ क्लास किया करेंगे ताकि किसी को भी प्रॉब्लम ना हो। और फिर भी अगर किसी को प्रॉब्लम है, क्लास अटेंडेंस क्लास अटेंड नहीं कर सकता, तो अगेन मैंने आपको बताया कि आपने मैसेज करना है, रीजनिंग बतानी है उसको, और रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपके पास होंगे, यू कैन गो थ्रू द रिकॉर्डेड लेक्चर्स, और एक मैसेज आप किया करेंगे सीआर को, और उसकी बेस पे वो अटेंडेंस आपकी लगा देगा। और इसी तरीके से परफॉर्मेंस एंड कंपनसेशन मैनेजमेंट की जो क्लास है वो हमारी 1 PM to 4 PM क्लास होगी सैटरडे, एज सीआर डिस्कस विद मी दैट जो सैटरडे क्लास विल बी सुइटेबल फॉर मोस्ट ऑफ द क्लास स्टूडेंट्स।
इसमें भी हमारा वही पैटर्न होगा, क्लास अगर अटेंड नहीं कर सकते तो आपने रिकॉर्डिंग को गो थ्रू होना है और सेंड करना है सीआर को मैसेज ऑन द बेसिस ऑफ विच योर क्लास अटेंडेंस वी मार्क्ड। इसमें अगेन जैसे मैंने आप लोगों को डिस्कस कर दिया है कि मैं आपके साथ शेयर किया करूंगा रिकॉर्डेड लेक्चर्स। तो आज का हमारा ये इंट्रोडक्टरी सेक्शन था, इसको आपने अच्छे तरीके से देख लेना है, इंपॉर्टेंट चीज़ें जरूर नोट डाउन किया करें जब भी आप लेक्चर लिया करेंगे। तो आइडियली ये है कि आप कॉपी पेंसिल साथ रखें और जिस तरीके से क्लास में आप लेक्चर्स लेते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ें नोट डाउन कर लें, और लेकिन रिकॉर्डेड लेक्चर्स में आपके साथ ज़्यादा शेयर किया करूँगा। आज की जो हमारी फर्स्ट क्लास है इसके भी जो मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट्स हैं इसका लेक्चर मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट वीक जो क्लास होगी इसमें से मैं आपसे क्वेश्चन आंसर सेशन रखेंगे, आप भी क्वेश्चन आंसर करेंगे और मैं भी आपसे फिर क्वेश्चन आंसरिंग करूंगा अबाउट दिस प्रीवियस आज का जो लेक्चर जो हम आपके साथ शेयर करूंगा। ये व्हाट्सएप में भी मैं शेयर करूंगा और इसको फिर मैं LRM अगर चाह रहा है तो उधर भी शेयर कर दिया करूंगा।